यार भैया अब क्या फायदा परेशान होकर। भाई होगी गलती, क्या कर दूं बता यार। तो मैं तो तुमसे पहले ही कह रहा था भर लो भर लो भर लो। अरे मुझे ये पता कि प्राइस अप हो जाएंगे इसके। भाई बिक कितना रहा ना। ओप्पो ने अपने प्राइस अप कर दिए F31 प्रो सीरीज के। हर मॉडल पे 1000 रुपए ऑफ कर दिए। अब कैसे ऑफर देंगे हम घर कस्टमर को? वो तो देने पड़ेंगे। अब आप देखो कस्टमर ना तो हमारे बेकार हो जाएंगे। चलो 6 नवंबर से 10 नवंबर तक का सबको हम ऑफर दे रहे हैं फ्लैट। जो पहले ऑफर चले दिवाली पे सबको ऑफर देने हैं। प्राइस इसकी 10 नवंबर के बाद प्राइस अप हो जाएंगे। किसी भी फोन लेना हो प्रिंस इंटरप्राइज M2K पे सेम ऑफर मिलने वाले पहले वाले आपको, वो साथ में 3 से 5 गिफ्ट हम दे ही रहे हैं। वो तो दे ही रहे। मतलब पीछे बंद कर दिए थे, अब दोबारा चालू कर दिए। 6 नवंबर से 10 नवंबर तक सेल चालू होगी है। किसी भी ओप्पो का फोन लेना हो आपने, आपको बेस्ट प्राइस में मिलेगा प्रिंस इंटरप्राइज M2K पे। थैंक यू।